भेड़िया एकमात्र ऐसा जानवर है जिसे आज तक इंसान कभी पाल नहीं पाया, क्योंकि अगर तुम भेड़िए के बच्चे को उठाकर लाए तो वो उस पूरे एरिया को तबाह कर देगा। तुम भेड़िए को बंदी बना लो, मौका पाते ही वो तुम्हें फाड़ डालेगा, चाहे तुम उसे कितना भी खिला लो। भेड़िए को गुलाम रहना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, भेड़िया आजाद रहना पसंद करता है। तुमने आज तक कभी किसी भेड़िए को जू में भी नहीं देखा होगा, क्योंकि भेड़िए को बाघ और शेर की तरह ट्रेन नहीं किया जा सकता। भेड़िए को ट्रेन करना बहुत मुश्किल है। भेड़िए को अपनी जान से ज्यादा प्यारी होती है अपनी आजादी। और ये बात हमेशा याद रखना, तुम जब भी गुलाम होंगे उसकी एक ही वजह होगी, तुम्हारे अंदर की कमजोरी।